إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں جب صلح حدیبیہ کا واقعہ پیش آیا اور مکے والوں کے ساتھ آپ نے صلح کر لی کہ ہمارے درمیان کوئی جنگ نہیں ہوگی اس کے بعد آپ نے دعوتی خطوط بھیجے مختلف بادشاہوں کے نام سے خطوط بھیجے جس میں آپ نے ان کو اسلام کی طرف دعوت دی انہیں اسلام کی طرف بلایا ایک خط پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دہیہ کلبی رضی اللہ تعالی عنہ جو مشہور صحابی ہیں دہیہ کلبی کے ہاتھ میں دیا کہ یہ خط وہ لے جا کر کے حاکم بصرہ بصرہ ایک جو ہے علاقہ تھا وہاں کے جو حاکم تھے وہاں تک وہ پہنچائیں اور وہاں کے حاکم کو یہ حکم تھا کہ وہ یہ خط ہرقل تک پہنچائیں تو جو خطوط آپ نے لکھے تھے اس میں سے ایک خط ہرقل کے نام بھی تھا ہرقل یہ روم کا بادشاہ تھا اس وقت اور بہت پاورفل جو ہے بادشاہ اس زمانے کا بڑی طاقت تھی فوجی طاقت تھی اس کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اسلام کی دعوت دینے کے لیے خط بھیجا اسلام کی دعوت اس خط کے اندر جو ہے اسے دعوت دی گئی کہ آپ اسلام قبول کر لو آپ کو دگنا اجر ملے گا تو یہ خط جب پہنچا اس شخص کے پاس تو اس نے اپنے لوگوں سے یہ کہا اس وقت ایلیا یہ بیت المقدس کا جو ایریا ہے جو ابھی فلسطین اور یروشلم کے نام سے آپ جانتے ہیں یہ جو ایریا ہے اسی ایریے میں یعنی بیت المقدس کے ایریے میں تھا اس وقت شام کا علاقہ یہ سب کہلاتا تھا جب اس کے پاس یہ خط پہنچا اس نے کہا کہ یہ نبی جس علاقے کا رہنے والا ہے اس علاقے کے اگر کچھ لوگ یہاں پر ہوں اس وقت ہمارے اس علاقے میں ہوں تو انہیں بلا کر کے ہمارے پاس حاضر کیا جائے اس کا یہ آرڈر تھا جیسے ہی اس نے یہ آرڈر دیا تو اس کے لوگوں نے تلاش شروع کر دی اس وقت ابو سفیان جو ابھی اسلام نہیں قبول کیا تھا مکے کے بعض لوگوں کے ساتھ وہ مل کر کے ایک قافلے کی شکل میں شام گیا تھا تاجر تھا یہ تجارت کرتا تھا تو تجارت کی غرض سے تجارت کے مقصد سے شام اس کا جانا تھا اس وقت یہ وہیں پر تھا اور اس کے کچھ اور ساتھی بھی تھے ابھی ابو سفیان نے اسلام نہیں قبول کیا تھا تو ہرقل نے جو حکم دیا تھا اس کے لحاظ سے ان سب کو حاضر کیا گیا ہرقل کے پاس جب یہ لوگ حاضر ہو گئے تو
तो हिरकल ने अपने तर्जमान को बुलाया, तर्जमान यानी ट्रांसलेटर जिसे हम आज की जबान में कहते हैं, जिसे रोम की जबान भी आती हो अरबी जबान भी आती हो, क्योंकि अबू सुफियान और उसके साथी अरबी जबान जानते थे, इन्हें जो है रोमन लैंग्वेज का इल्म नहीं था, और रोम के लोग हिरकल ये अरबी जबान नहीं जानता था। तो एक ऐसे आदमी को बुलाया जो दोनों जबानें जानता है, ताकि जो बात हिरकल बयान करे वो उसे ट्रांसलेट करके इनके सामने अबू सुफियान और उसके साथियों के सामने बयान करे, और अबू सुफियान और उसके साथी जो बात कहें वो बात वो हिरकल के सामने पेश करे। तो उसने अपने जो है ट्रांसलेटर को बुलाया, उसको जो है बैठाया और अपने ट्रांसलेटर से कहा कि इनसे पूछो ये कि कौन ऐसा शख्स है इनमें जो रिश्तेदारी के लिहाज से, रिश्ते के लिहाज से इस आदमी से सबसे करीब है, जिस आदमी ने ये दावा किया है कि मैं नबी हूँ, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से भेजा गया पैगंबर हूँ, और वो मुझे इस्लाम की दावत दे रहा है, इस आदमी से सबसे करीब कौन है, उसे जो है उनसे पूछो कौन है ये। तो अबू सुफियान ने कहा सबसे करीबी मैं हूँ, यानी मेरा रिश्ता उनसे बहुत करीब का है नसब के लिहाज से। कहा उसके बाद कि अपने जो है ट्रांसलेटर से कि इस आदमी से कहो कि ये आकर के मेरे सामने बैठ जाए, और इसके जो साथी हैं उनसे कहो कि इसके पीछे बैठ जाए। और उसके बाद ये कहा हिरकल ने अपने मुतरजिम से, अपने ट्रांसलेटर से, कि मैं इस आदमी से चंद सवाल करूंगा, इस आदमी से चंद सवाल करूंगा, और इसको जवाब देना है, इसके साथियों से ये कह दो कि अगर इसने जवाब देने में कहीं भी झूठ से काम लिया, अगर इसने झूठ बोला तो फौरन वो लोग उसे झुठला देंगे, यानी अगर जवाब गलत कह दे रहा है तो फौरन ये पीछे जो उसके साथी बैठे हैं उनकी जिम्मेदारी होगी कि वो कह दें कि यहाँ ये झूठ बोल रहा है, उसको झुठला देंगे। ये तरतीब बनाई हिरकल ने। उसके बाद अबू सुफियान वही इस हदीस को रिवायत करते हैं, इस हदीस को बयान करते हैं, सही बुखारी की ये हदीस है। कहते हैं उसके बाद, ये अरबी के अल्फाज में आपको पढ़ के सुनाता हूं। अबू सुफियान ने कहा कि वल्लाहि लौलल हया मिन अन याथुरु अलैयल कذب लकذبت عنه। कहा अल्लाह की कसम, अगर मुझे हया न होती, शर्म इस बात की न होती कि ये लोग बाद में मेरी तरफ ये झूठ नकल करेंगे, मेरे साथी हैं ये, और आज जो मैं झूठ कहूंगा तो बाद में भी ये कभी भी मौका आएगा तो कहेंगे कि तुमने झूठ कहा था उस मौके पर। अगर मुझे इस बात से शर्म ना होती, अगर ये हया ना होती, तो अल्लाह की कसम मैं ज़रूर झूठ बोल दिया होता, लेकिन ये हया, ये शर्म इस बात के लिए माने रही, रुकावट बनी रही कि मैंने पूरे जवाब में झूठ नहीं कहा। जो भी हिरकल ने सवाल किया, मैंने हर सवाल का सही सही जवाब दिया, और कुछ भी रत्ती बराबर भी, जर्रा बराबर भी कहीं झूठ नहीं कहा उसने। ये एक जुमला है मेरे भाइयों, आज का खुतबा असल में इसी के बारे में है। अबू सुफियान उस वक्त अभी इस्लाम कबूल नहीं किया था, मक्के के उस माहौल का आदमी, मक्के के उस वक्त का ये आदमी, उस पीरियड का ये आदमी जिसे हम जाहिली दौर कहते हैं, जाहिलियत का दौर कहते हैं, जो शिर्क व बुत परस्ती में मुब्तला था, लेकिन उस माहौल में, उस दौर में, उस पीरियड में एक आदमी ये कहता है कि लौलल हयाओ, लौलल हयाओ, कि अगर शर्म
शर्म की बात ना होती। यानी उस वक्त भी आदमी ये महसूस करता है कि झूठ बोलना, या कोई आदमी ये बाद में कहे कि भाई आपने फला मौके पर झूठ बोला था, कोई याद दिला दे तो ये मेरे लिए कितनी शर्म की बात होगी। सिर्फ ये सोच करके आदमी एक ऐसे शख्स के बारे में जिनके साथ उनकी लड़ाई चल रही थी, दुश्मनी चल रही थी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से, तो सिर्फ इस वजह से कि उसे झूठ बोलने से शर्म आती है कि बाद में कोई ये ना कहे कि तुमने झूठ कहा था। उस जाहिली दौर का मेरे भाइयों ये मामला है। जाहिलियत के दौर में ये बात थी। आज का एक वाक्य आपको सुनाता हूं, आज के इस दौर का, जो और उसके बाद दोनों को आप मिला करके देखिए कि हम कहां खड़े हैं। हम मुसलमान प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के शैदाई और आपके दीन के पैरोकार, हम कहां खड़े? हमारा दावा तो बहुत कुछ है लेकिन हम कहां हैं इस वक्त? हमारे एक साथी ने बात की जो इस वक्त दुनिया के बहुत मशहूर इस्लामी मुल्क में नौकरी कर रहे हैं, वहीं पे काम कर रहे हैं। उन्होंने ये बात जिक्र की, इसी हफ्ते की बात है ये, उन्होंने जिक्र की ये बात कि सूरत हाल ये है, अभी हमारी सूरत हाल कैसी है कि लाइन में लगे हैं लोग, सीरा अरबी में इसको जो है सीरा वहां के लोग ज्यादा कहते हैं, लाइन में लगे हैं लोग। कहा कि हम भी लाइन में लगे हैं, कभी कहीं आप भी देखते रहते हैं कि मुख्तलिफ जगहों पर लोगों को क्यू में लगना पड़ता है, कोई सामान लेने के लिए क्यू में लगना पड़ता है, तो क्यू में लगे हुए हैं लोग। उसने कहा मैं भी लगा हुआ हूं क्यू में, जब मेरी बिल्कुल जो है बारी आ गई, जब मुझे पेश करना है, तो एक खातून ने आ करके वो खुद जो है पेश किया मुझसे पहले। यानी क्यों को तोड़ करके खातून ने कहा करके आगे बढ़ी। खातून कैसी हैं ये? पूरे तरीके से पूरी बॉडी कवर्ड है, बिल्कुल जो है पूरा हाथ चेहरा पैर सब कुछ पर्दे में है, कहीं जिस्म का कोई हिस्सा नजर नहीं आता, फुल कवर्ड जिसे आजकल आप कहते हैं, बुरका ही नहीं सिर्फ, बल्कि बुरके के साथ भी कहीं जिस्म का कोई हिस्सा नजर नहीं आता। और ये खातून आकर के आगे बढ़ गई, कहा कि मेरी जबान से निकला आम तरीके से लोग ऐसे मौके पर अल्लाहुल मुस्तान अल्लाहुल मुस्तान जबान से निकला, तो सामने जो ऑफिसर बैठा हुआ था उसने महसूस किया कि शायद ये औरत गलत तरीके से आ गई है, इसीलिए आदमी अल्लाहुल मुस्तान कह रहा है। तो उसने पूछ लिया उस औरत से कि क्या ये तुम्हारी बारी है? अलहदा दौरों की तुम्हारी बारी है, तुम यहां जो आई हो तुम्हारी बारी है या पीछे से आ गई हो आगे जल्दी से? तो उस शख्स ने कहा, हमारे उस जो है शागिर्द ने, कि कसम खा करके कह दिया मेरी बारी है, मेरी बारी है। ये आज मेरे भाइयों हम कहां खड़े हैं? यहां तीन चीजें हैं जिसे आप नोट करें इस पूरे जो है वाक्य में। पहली बात मेरे भाइयों ये है कि झूठ को बहुत ही मामूली समझ लिया गया, कुछ भी मसला नहीं, कोई भी बात हो गई फौरन झूठ बोल दिया, उसके बारे में कुछ सोचना ही नहीं, जबकि वो जाहिली माहौल था मेरे भाइयों, जाहिलियत में लोग रहते थे। उस माहौल में रहने वाला ये कहता है कि मुझे अगर शर्म न होती, लौलल हया, अगर ये मामला न होता कि अगर कभी भी मेरे ये साथी मुझे किसी मौके पर कह देते कि फला मौके पर तुमने झूठ कहा था,
तो मैं शर्म से पानी पानी हो जाता। अगर मुझे इस बात का एहसास न होता तो मैं जरूर झूठ बोल दिया होता। झूठ नहीं बोला उसने। आज ऐसी जो है बात हो गई है कि हम झूठ को कुछ समझते ही नहीं, कुछ मामला ही नहीं। झूठ बोल दिए कोई फर्क ही नहीं पड़ता, जिंदगी में कोई मसला ही नहीं उसका, उसको कोई अहमियत ही नहीं देते। दूसरी बात जो नोट करने की है वो ये है कि एक ऐसी खातून जो मुकम्मल तरीके से पर्दे में है, जितने लोग यहां पर हैं वो इस्लाम के ताल्लुक से क्या समझेंगे। एक आम खातून, एक आम आदमी, सिर्फ खातून की बात ही नहीं, असल मसला ये क्या है, कोई भी एक आम मुस्लिम मेरे भाइयों अगर ऐसा करे तो वो भी गलत है। सिर्फ मुस्लिम ही नहीं, कोई भी इंसान ऐसा करता है तो वो गलत है। लेकिन अगर कोई पर्दे वाली खातून ऐसा करती है तो यहां दो तरह की शर्मिंदगी है मेरे भाई। एक शर्मिंदगी तो इस बात की है कि उसने झूठ कहा मामूली सी चीज के लिए, और उससे बड़ी शर्मिंदगी मेरे भाइयों ये है कि दूसरों को ये पैगाम जा रहा है कि देखो ये पापर्दा खवातीन, पर्दा तो इन्होंने कर लिया लेकिन दिल में वो ईमान नहीं है जो ईमान इन्हें झूठ बोलने से रोक सकता था। कितनी बड़ी बात है, पूरे इस्लाम के लिए, मुसलमानों के लिए, सारे मुसलमानों के लिए ये डूब मरने की बात है। सिर्फ शर्म उसके लिए नहीं, पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए कि आज हम कहां खड़े हैं, हमारा क्या हाल हो चुका है। हम शिकायतें दूसरों की करते हैं, हम पर ये जुल्म हो रहा है, हमारे साथ ऐसा बर्ताव हो रहा है, खुद हमारा अपना हाल क्या है, हमने खुद इस्लाम को कितना नुकसान पहुंचाया है, और हमारे अखलाक की वजह से, हमारे इन बुरे आमाल की वजह से इस्लाम और मुसलमानों की शबीह, उनका चेहरा पूरी दुनिया में कितना बिगड़ा हुआ है मेरे भाइयों। लोग इस्लाम के बारे में क्या सोच रहे हैं, ये हमारे अखलाक की वजह से गलती। मैंने आपसे कहा ये तीसरी बात जो उसके अंदर है वो कि गलती कोई भी करे तो गलती है, लेकिन अगर कोई दाढ़ी वाला लंबी दाढ़ी रखे हुए हो, पैजामा टखने से ऊपर है, और इस तरह से लोगों के सामने मेरे भाइयों कुछ करे जो इस्लाम की तालीमात के बिल्कुल खिलाफ है, तो यहां शर्म का मामला और ज्यादा होता है, और ज्यादा होता है मेरे भाई। ये खातून जो पूरे तरीके से बुरके में है, पर्दे में है, उस खातून की तरफ से अगर ये चीज हो रही है तो ये ज्यादा खतरनाक होती है। मैं यहां मेरा मकसद याद रखिएगा, दाढ़ी या टखने से ऊपर पैजामे की बुराई करना नहीं है, मेरा मकसद पर्दे की बुराई करना नहीं है। मेरा मकसद कहने का ये है कि आदमी जितना पाबंद होता है दीन का, उसकी जिम्मेदारियां भी मेरे भाइयों उतनी ही ज्यादा होती हैं उसकी, और उसको उतना ही ज्यादा लिहाज भी करना पड़ता है, ख्याल भी करना पड़ता है, क्योंकि उसका मामला ये है कि उसकी तरफ लोग देखते हैं तो ये समझते हैं कि ये दीन के ठेकेदार लोग हैं। लोग इस लिहाज से देखते हैं, लोग देखते हैं तो ये समझते हैं कि ये दीनदार लोग हैं, ये इस्लाम के असल मानने वाले और ये इस्लाम के असल फॉलोअर हैं, लोग ये समझते हैं। इसलिए अगर यहां कहीं कोई गलती होती है तो डायरेक्ट उसका सिलसिला इस्लाम से जोड़ दिया जाता है। किसी की कोई गलती इंडिविजुअल गलती उसकी नहीं मानी जाती है, उसको इनफिरादी उसकी गलती नहीं मानी जाती है, बल्कि इसका ताल्लुक
उसके दीन से जोड़ दिया जाता है, उसके मजहब से जोड़ दिया जाता है। इसीलिए मेरे भाइयों, यहाँ पर जिम्मेदारी और बढ़ जाती है, उसका लिहाज करना, उसका ख्याल करना और उसकी अहमियत हो जाती है। उसके बाद एक पहलू और है, उसके बारे में सोचिए, मैं आपके सामने वो बयान करना चाहता हूँ कि एक मिनट दो मिनट की ये बात है मेरे भाई। कहीं भी क्यू में खड़े हैं तो कितने मिनट का, ज्यादा से ज्यादा दो मिनट, तीन मिनट, चार मिनट, पांच मिनट मान लीजिए। सिर्फ इसके लिए कि दो मिनट खड़े होना पड़ेगा, झूठ बोल दिए। ये जो सोचने की बात, कभी रीजन होता है किसी चीज का। एक आदमी को जान का खतरा था तो झूठ बोल दिया, वहां बात समझ में आती है। किसी बड़े खसारे का मसला था, वहां बात तो समझ में आती है कि आदमी इंसान था, चलो गलती हो गई, झूठ बोल दिया। मामूली सी चीज, मामूली से फायदे के लिए, और न जाने अपनी जिंदगी में कितना टाइम बर्बाद करते होंगे, लेकिन वहां सिर्फ दो मिनट के लिए झूठ बोल दिया जो है। ये चीज, ये पहलू भी सोचने का है मेरे पास। जबकि उसी हदीस में ये बात आती है, मैं अबू सुफियान की उस हदीस की तरफ फिर आपको लेके चलता हूं। अबू सुफियान ने चंद सवाल जो है उनसे हिरक्ल ने किया उस मौके पर। एक सवाल ये भी था उन सवालों में से कि हल कुंतुम तत्तहमूनहु बिलकذب قبل ان يقول ما قال, हल कुंतुम तत्तहमूनहु बिलकذب قبل ان يقول ما قال। क्या कभी ऐसा होता रहा है, अबू सुफियान से पूछा कि ये नबी जो कि नबुवत का दावा कर रहे हैं, इन्होंने जो है आज जो नबुवत का ये दावा कर रहे हैं, कभी ऐसा हुआ है कि इससे पहले उन्होंने कोई ऐसी बात कही हो जिसमें तुम लोगों को जरा बराबर भी शुभा हुआ हो कि वो झूठ बोल रहे हैं? नबी होने से पहले की बात पूछी, 40 साल की उम्र में नबुवत मिली, तो ये 40 साल जो तुम्हारे दरमियान इन्होंने गुजारे हैं, इस पूरे 40 साल में कहा कि कभी कोई ऐसा मौका आया कि तुम लोगों ने उन पर झूठ का इल्जाम लगाया? झूठ बोलना दूर की बात, सवाल क्या किया कि झूठ का इल्जाम भी कभी लगा हो उनके ऊपर, कभी ऐसा मौका आया? तत्तहमून का माना अरबी में मेरे भाइयों यही होता है कि क्या तुम्हारी तरफ से कभी झूठ का इल्जाम भी लगा उनके ऊपर? अबू सुफियान ने सारे सवालों के जवाब सच्चे जवाब दिए, झूठा झूठ नहीं बोला उसने। सब कहा कि जो है फ़काल अल्लाह, कहा कि नहीं, कभी पर उन कभी भी उन पर झूठ का कभी कोई इल्जाम नहीं है। एक तरफ मेरे भाइयों हमारे नबी की ये सीरत है, हमारे नबी की ये जिंदगी है और हमारे नबी की ये तालीम है जो उसने हमारे लिए छोड़ी है, वो नमूना है जो हमारे लिए उसने हमारे लिए छोड़ा है। और एक तरफ हमारा अपना क्या मामला है, ये पहलू है मेरे भाइयों, सोचना चाहिए हमें इसके बारे में। आज ये चीज़ें बड़ी कसरत से होती हैं कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ की जाती है, बड़ी कसरत से चीज़ हो रही है। हमारा खून जो है उबलने लगता है, गुस्से से हम पागल होने लगते हैं, सारी चीज़ें हम करते हैं, लेकिन क्या कभी हमने सोचा कि आज जो हमारा अपना ये हाल है कि हम उस नबी की उम्मत हैं जिसकी तरफ कभी झूठ का इल्ज़ाम भी नहीं हुआ, कभी इल्ज़ाम भी नहीं लगा है। ये दुश्मनों ने शहादत दी है कि कभी झूठ का इल्ज़ाम भी नहीं लगा, और आज हम उस नबी की उम्मत होते हुए अभी कितनी बड़ी गुस्ताखी हम कर रहे हैं कि मामूली चीज के लिए भी हमारी जबान से झूठ फौरन निकल जाता है।
जरा सोचें कि हम खुद कहां खड़े, हमने कैसे अपने नबी की तालीमात को फरामोश किया, हम खुद कैसे इस्लाम को बदनाम करने का सबब बन रहे हैं इन चीजों की वजह से। हमारे नबी बदनाम हो रहे हैं, हमारा दीन बदनाम हो रहा है, हमारा जो है मजहब बदनाम हो रहा है। किसी एक आदमी को लेकर के बात नहीं कही जाती, बात जब आती है तो क्या होती है, मुसलमान ऐसे ही होते। और खास तरीके से अभी हमने कहा, जब कोई बुरके वाली खातून कोई इस तरह का काम करती है, कोई दाढ़ी वाला आदमी कोई इस तरह का काम करता है, तो ये चीज मेरे भाइयों ज्यादा होती है कि उसको पूरे तरीके से इस्लाम से जोड़ दिया जाता है। हमने कहा बड़ी चीज कभी होती है, आदमी की जबान से झूठ निकल जाता है, झूठ फिर भी झूठ है और किसी भी हाल में उसके लिए गुंजाइश नहीं है। इस्लाम ने उससे सख्ती से मना किया है और बहुत बड़ा जुर्म करार दिया है, मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन ये बात कह रहा हूं आपसे कि कभी अगर ऐसा हो जाता है तो वहां थोड़ी बहुत तो आदमी के बारे में बात सोचता है कि चलो भाई कोई मजबूरी थी, उसने झूठ कह दिया या झूठ उसकी जबान से निकल गया। लेकिन जहां कोई मजबूरी नहीं होती है वहां अगर निकलती है ये चीज या झूठ निकलता है, तो ऐसे वक्त कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुगना गुनाह होता है इसमें। जैसे दुगना अजर मिलता है बहुत सारे अमल पर, वैसे ही मेरे भाइयों गुनाह भी दुगना होता है बहुत से मौके पर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन आदमियों के बारे में कहा, एक जो है सही हदीस है ये कि उनको कयामत के दिन दुगना गुनाह होगा। उनमें से एक कौन है ये, कहा मलिकुन कज्जाब, मलिकुन कज्जाब। मलिक का माना उर्दू में बादशाह होता है, कज्जाब झूठ बोलने वाला, झूठ बोलने वाला बादशाह, इसको दुगना कल कयामत के दिन इसको दुगना अजाब होगा। उसकी शरह लिखते हुए लिखा है शारईन ने, उलमाए किराम ने इसकी शरह में यह बात लिखी है, क्योंकि ये बादशाह है, बादशाह वक्त को किसका डर था कि उसकी वजह से झूठ बोल दिया। एक आम आदमी दूसरे से डर के बोल दिया तो एक बात होती है जो है बात समझ में आती है, लेकिन ये बादशाह है, बादशाह वक्त है, उसका हुक्म दूसरों पर चलता है और ऐसा आदमी झूठ बोल रहा जिसके लिए तो कोई उज्र भी नहीं हो सकता झूठ बोलने के लिए। कहा कि ऐसे आदमी को कल कयामत के दिन दुगना गुना, दुगना जो है इसको अजाब दिया जाएगा। दूसरा शख्स आपने कहा तीन किस्म के लोग जिनको दुगना जो है अजाब दिया जाएगा, उसमें दूसरे के बारे में आपने कहा शेखुन जाने, एक बूढ़ा आदमी जिसकी उम्र हो चुकी है और बुढ़ापे की उसको अपनी लाज नहीं है, शर्म नहीं है, ऐसा आदमी लड़कियों को छेड़ता फिरे, जिना करे, बदकारी में मुब्तला। कोई जवान बदकारी में मुब्तला हुआ मेरे भाइयों, तो ये बात समझ में आती है कि उसकी शहवत शायद उसको कंट्रोल नहीं कर पाया। वो बात किसी हद तक समझ में आती है, लेकिन एक बूढ़ा आदमी जिसकी शहवत कमजोर हो चुकी होती है, शहवत उसकी उतनी नहीं रहती, इसके बावजूद भी ये आदमी अगर ऐसी हरकत करता है तो आप भी मेरे भाइयों समाज में यही कहते हैं, बूढ़े हो गए अभी तुम्हें शर्म नहीं आती, कोई भी ये बात कहता है। तो ऐसे आदमी के बारे में कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि इसको भी डबल गुनाह है ये और डबल जो है अजाब दिया जाएगा। तीसरा जो है कहा फकीर उन मुताल, ऐसा फकीर जो तकब्बुर करता है। एक तो फकीर है और उस पर क्या है, तकब्बुर करता है, तकब्बुर पाया जाता है उसके, घमंडी है। फकीर, ऐसा फकीर जो मुतकब्बिर है। कोई शख्स मेरे भाइयों उसके पास बड़ी दौलत है, बहुत नवाजा अल्लाह ताला ने और बड़ी ताकत है, बड़ी कुव्वत है, बड़ा मकाम है
और जिसकी वजह से तकब्बुर आ गया। तकब्बुर किसी को भी आए गलत है, वो घमंड क्या है गलत है। लेकिन वहां तो बात समझ में आती है अगर तकब्बुर उसके अंदर आ गया तो। लेकिन एक ऐसा शख्स जो दूसरों के सामने खुद हाथ फैलाता हो, जो दूसरों के सामने हाथ फैलाता है, भीख मांगता है, एक ऐसा आदमी, तकब्बुर जो है घमंड। कभी आप देखते होंगे बाज भीख मांगने वालों को भी कि बड़े जो है घमंड के साथ हो, जो है भीख आपने दिया ये क्या दे रहे हैं आप। ऐसी बात ऐसे अंदाज से बात करेंगे जैसे कहीं के बादशाह हो। भीख मांगते हुए भी जब ये अंदाज हो जाए तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ऐसे शख्स का गुनाह डबल माना जाता है और इसको क़यामत के दिन दुगना अजाब दिया जाएगा। तो मेरे भाइयों, मेरे को ये रहा था कि आदमी झूठ कभी बोल दिया, किसी वजह से झूठ निकल गया, एक बात समझ में आती है वो। लेकिन मामूली चीज, मामूली मामूली चीज़ों के लिए जो अभी बड़ी कसरत से जबान से झूठ निकल जा रहा है, उसकी वजह यह है कि हम इसका ख्याल नहीं कर रहे हैं कि झूठ ये बहुत बड़ा गुनाह है। एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, टेक लगा करके बैठे हुए थे। आपने कहा उस मौके पर अलाउ नब्बे हुकुम बे अकबरिल कबाइर कि मैं तुम्हें बड़े बड़े गुनाहों के बारे में क्यों ना बताऊं, आपने बड़े बड़े गुनाह बताने चाहे। तो आपने जिक्र किया पहले शिर्क का, वालिदैन की नाफरमानी का, उसके बाद आपने झूठ के बारे में जब कहना चाहा तो पहले आप टेक लगा के आराम से बैठे थे, लेकिन जब ये बात कहनी थी तो आपने टेक छोड़ करके उसके बाद कहा वो अला व कौलुज़ू और बड़े गुनाहों में से एक ये झूठ बात कहना, झूठ बात, कौलु जूर, शहादतु जूर, झूठी गवाही देना, झूठी बातें करना, ये जो जिंदगियों में झूठ मेरे भाइयों पाया जाता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते ये बड़े गुनाहों में से ये इतना बड़ा गुनाह कि आपने टेक छोड़ करके ये बात कही। कहा जाता है कि मोमिन कभी भी इसीलिए झूठ से बचता है, झूठ नहीं कहता, क्योंकि एक झूठ अगर कोई आदमी एक झूठ बोलता है तो ये एक झूठ फिर दसियों झूठ बोलने के लिए मजबूर करता है, वहीं पे वो सिलसिला रुकता नहीं है, सिलसिला फिर आगे बढ़ता है और ये झूठ उसे जहन्नम की तरफ लेकर के चलता है। और एक सच जब इंसान बोलता है तो ये सच उसे हिदायत की तरफ लेकर के आता है। कुछ भी हो जाए सच ही बोलूंगा मैं, जब आदमी ये सोच लेता है मेरे भाइयों तो वो हिदायत की तरफ आता है और हिदायत का ये रास्ता उसे जन्नत की तरफ लेकर के जाता है। इसके मुकाबले में झूठ का जो मामला है वो मैंने आपके सामने पेश किया कि झूठ ये इंसान को जहन्नम की तरफ लेकर के जाता है। बहुत छोटी छोटी चीजें होती हैं, टेलीफोन पर बात करते हैं, कोई पूछता है कहाँ है, रहते कहीं और हैं, बयान कहीं और का करते, सामने वाला जिसके सामने वो बात कर रहा है आदमी, वो जो है परेशान होता है कि आप तो यहां हैं और आप कह रहे हैं कि मैं फला जगह पे हूं, उसको ये जो है सोचना पड़ता है। मामूली सी चीज, आप वहां हो यहां हो उससे क्या फर्क पड़ता है, आपको पहुंचना है बोलिए सही से कि मैं फलां जगह पे हूं, इतना टाइम लग जाएगा ताकि वो आदमी भी परेशान ना हो, खामखा वो भी इंतजार करने में परेशान होता है और हमारे ऊपर झूठ पे झूठ चढ़ता जाता रहता है। ये सब चीजें हैं, मामूली मामूली चीजें होती हैं मेरे भाई। आदत डाल ले आदमी की हर हाल में सच बोलना है तो कोई मसला नहीं होता और जिंदगी भी मेरे भाइयों बहुत आसान होती है। और जब आदमी सच के साथ रहता है तो अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते भी हमवार करता है, रास्ते भी जो है उसके लिए खोल देता है, उसके लिए आसानियां भी बहुत सारी हो जाती हैं, ये अल्लाह ताला का वादा है। तो ये चंद बातें थी मेरे भाइयों जो
इस जो है हदीस के अंदर बात थी, और आज हम कहाँ हैं, उन दोनों का हमने मुकाबला करके आपके सामने बात रखी। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हम सबको सच्चा पक्का मुसलमान बनाए। अल्लाह ताला हमसे जो गुनाह हुए हैं, जो गलतियां हो चुकी हैं, अल्लाह ताला उन सबको माफ़ फरमाए, और आगे हमारी ज़िंदगी में अल्लाह ताला हमें सच्चाई के साथ रहने की तौफीक इनायत फरमाए। آمين أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم ورب الخلق.